स्वागत है सुबह का बजे। आज तो मैं आप सबके लिए ब्लॉग बनाने आ चुकी हूँ। गाइस हम लोग का ऑर्डर आ चुका है। वो 14 सितंबर को आना था तो जल्दी आ गया वो। अब हम लोग इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देखिए इसका पाइप है। कितना है 1 2 3 4 5 6। इसमें 6 है। बस एक ही नहीं है, अभी बर्थडे सारा है। ये देखिए ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 इसमें भी 10 है और ये भी इसमें 4 है और ये आया है। ये देखिए ये कुछ लिखा हुआ है जैसे हम लोग बना सकते हैं, देख लीजिए। और एक चीज और आया, ये तो सबसे जरूरी है, इसको हम लोग बनाते हैं। ये देखिए इस पर डोनट छपा हुआ है, स्ट्रॉबेरी ब्लूबेरी। अब मैं इसको खोल रही हूँ। पाइप खुल सके, बर्थडे सारी है। और ये देखिए इसका चद्दर। वाओ, पहले तो मुझे आइसक्रीम खाने को मिलेगा। अब इसका काम गया। ये देखिए, ओह ये तो गिर गया। ये रख देते हैं और फिर इस कागज को मैं फेंक दूं। नहीं, हम लोग को बनाना थोड़ी ना आता है। ये देखिए फर्स्ट में पहले हम लोग को ये करना है, फिर जोड़ना है, फिर ऐसे करना है। तो मैं अब बना के दिखाती हूँ आपको। तो ये हो चुका, बस इसको कपड़ा पहनाना बचा। तो हम कपड़ा लेके आते हैं। कैंडी हाउस आ चुका है। अब इसको लगाते हैं। अरे ये कहाँ में फंस गई? मैं किसी का हेल्प लेके करवाती हूँ। हाँ ढूंढ रहे हो, ये टन टन। पहले आपको देखने को मिलेगा कैंडी का। अपने कैंडी हाउस को सजा लिया है। 1 2 3। ये देखिए वहाँ पे मैंने पिलो रखी है, टेडी बियर और ये शीशे का कैलेंडर और कुछ फ्लावर रखे सजाने के लिए और ये मिनी प्लांट। और ये देखिए मैं आपको जादू दिखाती हूँ एक। हाँ हाँ देखा आपने जादू। अब मैं चलती हूँ। मैं इसके अंदर सो भी सकती हूँ। मैं जाती हूँ। तो गाइस ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। ये अभी भी जादू हो रही है। हाँ। विंडो के सामने मैं अपना फेस भी निकाल सकती हूँ। मैं दिखाती हूँ। हेलो गाइस, आपको ये वीडियो कैसा लगा? ये आपको कैंडी हाउस चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आप जाइए खरीद सकते हैं। कल मिलेंगे नए वीडियो के साथ।